सांगमाने ऑटोवालाटी ता ऑटोर गोटे टिफिन बॉक्स नहीं कि कंपानी भीतर जाऊला से समय सिक्यूरीटी गार्ड देखिकी पाखक आसला से कहला कि यार भाई तो ठार चली जा शीघ्र से समय से ऑटोवालाटी कहला कि मो झीटी कम कर दवापाई मुझे से समय से सिक्यूरीटी गार्ड कहला तुम झील पुणी ये कम कर समय से ऑटोवालाटी कहला कि हाँ मो झीटी कम कर प्रत्येक दिन टिफिन दवापाई आसे से समय से सिक्यूरीटी गार्ड ऑटोवालाटी मजाक उड़ेला से कहला गोटे मामूली ऑटोवाला तो झीटी कम कर समय से कहला कि हाँ आज्ञा मो झीटी कम कर सामान से मजाक उड़ूता तो से जाक पिलाटी आसला से कहला कि अरे भाई कौन है कहीं पार्टी कर समय से कहला कि देख भाई गोटे मामूली ऑटोवाला है कि कौच कि मो झील एत बड़ कंपानी काम को जाओ से दुई जन जाक मिसिकी मजाक उड़ेला शेष से पिलाटी कहला कि हाँ भाई तुम बोध भूल रास्ता को चली आसीच सांग मैंने आगू से ऑटोवाला सहित कौन करेंगे दुई जन जाक भिडियोटी देखा पूर्व तुम जो सतरे महादेवंकर भक्त देव भिडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिखिक निश्चय सेंड कर सांग मैंने से जाकू से कंपानी मालिकाणी आसीगला आ से कहला तुम जहाँ थटा कुछ सी हूँ मो बापा सांग मैंने भूल मांगला से चलीगले।